आप सबको सुन के ये हैरानी होगी कि इस साल का दिल्ली की सरकार का जो एड का बजट है वो 600 करोड़ रुपया है। जब इतने 600 करोड़ रुपए के विज्ञापन दिल्ली में लगने शुरू हुए, इवन ऑड का जो दिल्ली में विज्ञापन लगा वो 70 करोड़ रुपए का विज्ञापन लगा। जब इतने विज्ञापन लगे तो ये सेशन जब शुरू हुआ, देश भर के सांसद दिल्ली में आए, तब मुझे लगता है मनीष तिवारी जी और पिनाकी मिश्रा जी ने जो आज 193 में ये इशू रखा, क्योंकि बहुत सारे लोगों को खांसी हुई होगी, बहुत सारे लोगों को सांस लेने में तकलीफ हुई होगी। जब बार बार यहां पे ये इशू उठाया जा रहा है, मनीष तिवारी जी ने भी जो सारे कारण बताए, पिनाकी ने भी जो सारे कारण बताए, तो उसमें जो सबसे लीस्ट जो रीजन है वो पराली है। जो आपने सबसे बड़ा कारण बताया वो बताया व्हीकल्स, उसके बाद जो कारण बताया वो बताया डस्ट, और जो जितने भी इंडस्ट्रियल एरिया हैं वहां से जो गैसेस निकलती हैं, जो हमारा ट्रैफिक का कंजेशन है। मगर सारा अभी जो मेरे आगे बैठे धर्मवीर जी वो भी मेरे पास आए, उन्होंने भी पराली के बारे में मुझे कहा कुछ बोलने के लिए। जो राहुल कासवा जी है उन्होंने भी पराली के बारे में कहा। ये क्यों बोल रहे पराली के बारे में? क्योंकि आज दिल्ली का मुख्यमंत्री 600 करोड़ रुपए का विज्ञापन देकर पराली पराली चिल्ला रहा है, और जो उसके अपने के काम थे वो सारा दोष वो पंजाब और हरियाणा और उत्तर प्रदेश की सरकार के ऊपर में डाल रहा है। जो सबसे बड़ा कारण है व्हीकल, क्या आपने उसके बारे में बोला? नहीं बोला। उसके बाद जो इंडस्ट्रियल जो गैसेस है, जो डस्ट है, उसके बारे में बोला? नहीं बोला। शहर के अंदर बैठकर, भारत की राजधानी के अंदर बैठकर गांव वालों को गलत बोलना और गांव वालों के बारे में बोलना कि वो प्रदूषण फैला रहे हैं, ये बात बिल्कुल ठीक नहीं है। गांव और शहर की दूरी को बढ़ाना किसी भी राजनीतिक पक्ष में नहीं हो सकता। मगर दिल्ली का मुख्यमंत्री जो है, ना उसका कोई इतिहास है, ना उसका कोई भविष्य है, वो एक दांव खेल रहा है। 600 करोड़ रुपए का विज्ञापन देकर एक दांव खेल रहा है, और जो उसके प्रदूषण की अपनी जिम्मेदारी थी, मैं बताता हूं एक आपको उदाहरण। साल के 365। दूसरा कारण जो दिल्ली के इंडस्ट्रियल एरिया से, मैं पूछना चाहता हूं क्या दिल्ली के मुख्यमंत्री ने कोई दिल्ली में 5 सालों में इंडस्ट्रियल पॉलिसी बनाई? कोई उन्होंने एक्शन टेकन रिपोर्ट बनाई? 2018 में इवन ऑड पॉलिसी लागू नहीं हुई थी 2018 में। अगर आप नवंबर का महीना 2018 का उठाकर देखें और आज के महीने को कंपेयर करेंगे तो आपको लगेगा कि 2018 में नवंबर में आज के दिन से कम पॉल्यूशन था। तो उसका कारण पराली केवल नहीं हो सकता, उसका कारण है कि जो दिल्ली के मुख्यमंत्री ने अपनी नाकामियों को छुपाते हुए पहले 4.5 साल वो बोलता रहा, मुझे प्रधानमंत्री काम नहीं करने दे रहे, मुझे दिल्ली का एलजी नहीं काम करने दे रहा। पिछले 6 महीनों में उसको सब काम करने दे रहे हैं, वो सारी चीजें मुफ्त में बांट रहा है। मगर आज जो उसने दिल्ली को दिया है कि 5 साल पहले अकेला अरविंद केजरीवाल खांसता था, आज पूरी दिल्ली खांस रही है। आज अगर अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली को दिया है, नाम नहीं लेंगे, तो उसने दिल्ली को फ्री में पॉल्यूशन दिया है। अगर उसने दिल्ली को कुछ दिया है, नाम मत लेना। दिल्ली का मुख्यमंत्री पहले अकेला खांसता था, आज पूरे दिल्ली खांसती है, और सारे सांसद भी खांसते हैं। वो डिलीट हो जाएगा। और